क्या आपने कभी सोचा है कि जब कोई ट्रेन गुजरती है तो ठक ठक की आवाज क्यों सुनाई देती है? चलो पता करते हैं। आप जो आवाज सुनते हैं वह ट्रेन के पहियों और रेल की पटरियों के टकराव से निकलती है। जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती है पहिए रेल के साथ संपर्क बनाते हैं, जिससे लगातार तेज आवाज उत्पन्न होती है। ट्रेन के पहिए आकार में थोड़ा शंकुआकार होते हैं, जिनमें अंदर की ओर एक छोटा व्यास होता है। यह डिजाइन तय करता है कि ट्रेन ट्रैक पर बनी रहे। हालांकि पटरियां पूरी तरह से चिकनी नहीं होती हैं, उनमें छोटी छोटी खामियां होती हैं, जैसे कि रेल के जोड़ जो ठक ठक की आवाज पैदा करते हैं। जब पहिया पटरी के जोड़ से टकराता है तो यह थोड़ी देर के लिए पटरी से उतर जाता है, फिर वापस ऊपर आ जाता है, जिससे एक अलग प्रकार की आवाज पैदा होती है। जैसे ही ट्रेन तेज स्पीड से चलती है ये आवाज तेज हो जाती है, जिसके कारण लगातार ठक ठक की आवाज सुनाई